तो दीवार क्रेक ना हो इसके लिए अपन को इस तरह से डाढ़े निकालना चाहिए। यहाँ पर जो 4 इंच की दीवार है, यहाँ पर मैंने इस तरह से डाढ़े निकाल रखे हैं। इससे क्या होता है कि जो अपना मकान में जो क्रैकिंग की समस्या आती है, अक्सर मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा, जिसमें अक्सर आपको क्रैकिंग की समस्या आती है, तो वो नहीं आएगी। यहाँ पर ये 4 इंच की दीवार है, इसमें मैंने समझा रखा है, और 9 इंच की दीवार में इसी तरीके से अपन निकाल सकते हैं डाढ़े। ये बहुत ही ज़रूरी होता है। इसमें क्या होता है, एक ईंट जब कारीगर चुनाई करता है तो इस तरीके से ईंट फंसती चली जाती है हर जगह पे, जिससे क्या होती है दीवार क्रैक नहीं होती है। और इनको फिक्स मतलब डाट लगानी पड़ती है अपन को, एक बार ईंट रख के इसके बाद अच्छे से मसाला लगाना दोनों तरफ से, ताकि वो दीवार में एक पकड़ हो जाए। इससे क्या क्रैक नहीं होती है।